Hello everyone, warm welcome to my channel Foods and Feasts. My today's recipe is immunity boosting काढ़ा. आज हम काढ़ा बनाएंगे जो अभी पैंडमिक के टाइम में, कोरोना वायरस के टाइम में आप अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बना सकते हैं, पी सकते हैं और ये आप नॉर्मली आपको कफ एंड कोल्ड से भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी और वेदर जो चेंज हो रहा है उसमें आप इसे पी के प्रोटेक्टेड रह सकते हैं. तो उसके लिए मैंने लिया है बेसल लीव्स, तुलसी लीव्स, 15 to 20 तुलसी का जो पत्ता होता है वो लिया है हमने. आप इसके साथ गिलोय जो होता है, गिलोय का पत्ता भी ले सकते हैं, वो भी बहुत बेनिफिशियल होता है. देन मैंने ब्लैक पेपर लिया है, काली मिर्च लिया है. देन फिर मैंने 3 से 4 क्लोव्स लिया है, लौंग. आप कोशिश कीजिएगा कि लौंग जो आप लें उसमें जो ऊपर का फूल रहता है वो टूटा हुआ ना हो, वो फूल रहे, बिकॉज मेनली जो क्लोव ऑयल होता है वो उसी से एक्सट्रैक्ट होता है, तो उसका ही मेनली इंपॉर्टेंस होता है. देन मैंने ग्रीन कार्डमम, इलायची, सिनेमम, दालचीनी, जिंजर, अदरक और फ्रेश टर्मरिक, हल्दी लिया है. आप इसकी जगह हल्दी पाउडर भी ले सकते हैं. विटामिन सी के गुड डोज के लिए मैंने हाफ लेमन को लिया है और जिसे मैं लास्ट में स्क्वीज़ करूँगी बन जाने के बाद. और जितनी ग्लास मुझे काढ़ा बनाना है मैंने उतना ग्लास पानी अभी गैस पे गर्म होने के लिए रख दूँगी. पानी को हमें पानी जब गर्म हो जाएगी तब हम सारी चीज़ें इसमें डालेंगे. इन द मीन वाइल हमने जो सारी भी हर्ब्स ले रखी थी, सिर्फ बेसल लीव्स, तुलसी पत्ता को छोड़कर बाकी जितनी सारी भी चीज़ें ली हैं उन्हें मैंने मॉर्टल एंड पेस्टल, इमाम दस्ता में बस कूट लिया है, क्रश कर लिया है. आप इसे रोलिंग पिन से भी ऐसे क्रश कर सकते हैं, बेलन से. मेनली इसके जो जूसेस है ना उसे एक्सट्रैक्ट करना है, इसलिए हम उसे क्रश करते हैं. तुलसी पत्ता को क्रश नहीं करेंगे. अगर आप गिलोय ले रहे हैं तो उसे भी क्रश मत कीजिएगा. बाकी सारी चीज़ों को हमने क्रश कर दिया. पानी जब हमारा हल्का गर्म हो जाए, जब पानी थोड़ा सा ल्यूक वार्म टाइप हो जाए तो उस टाइम हम उसमें सॉल्ट ऐड करेंगे. मैंने ब्लैक सॉल्ट ऐड किया है बिकॉज़ वो डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है. आप कॉमन सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा जैगरी भी ऐड कर सकते हैं, या जैगरी और सॉल्ट का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं, या सिर्फ जैगरी में बना सकते हैं. कम्प्लीटली आपके ऊपर है. उसके बाद जब पानी थोड़ा और गर्म हो जाए, जब वो थोड़ा बॉइलिंग वाले पॉइंट पे आ जाए, तो हमने जितनी सारी क्रश्ड चीज़ें यहाँ पे रखी थी, क्रश्ड हर्ब्स रखी थी, वो सारी चीज़ें अभी मैं इस पानी में डाल दूँगी. और जो तुलसी पत्ता लिया था, तुलसी लीव्स लिया था, उसे हाथ से ऐसे ब्रेक करके, तोड़ के, क्रश फॉर्म में हाथ से ही तोड़ देंगे हम उसे. उसके बाद ऐसे करके हम उसमें डालेंगे. इससे क्या होता है कि जो जूसेस रहता है वो काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सट्रैक्ट हो पाता है. तो इस तरीके से उसे हम तोड़ के डाल देंगे. अगर आप गिलोय लीव्स ले रहे हैं तो उससे भी आप सेम प्रोसेस से डालिएगा. सभी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से जो पानी का कॉन्कॉक्शन हम बना रहे हैं उसे बहुत अच्छे तरीके से हम मिला लेंगे और इसे गुड 3 to 4 मिनट्स के लिए अच्छी तरीके से बॉईल होने देंगे, मीडियम टू हाई फ्लेम पे. आपको बॉईल इतना करना है कि आपने जितना पानी लिया था उसका 1/4 क्वांटिटी जो है, उस पानी की 1/4 क्वांटिटी जो है वो इवापोरेट हो जाए, जल जाए, ताकि जितने भी हर्ब्स है उसकी गुडनेस पानी में इन्फ्यूज़ हो जाए. और आपको दिखेगा कि जैसे जैसे बॉईल होने लगेगा ना आपका काढ़ा, तो कलर जो है वो बहुत ज़्यादा डीप, इंटेंस, डार्क होने लगेगा. 3 से 4 मिनट के बाद मैंने गैस को बंद किया है. ग्लास में मैंने डाला है, स्क्वीज़ किया है मैंने थोड़ा सा लेमन जूस. और उसके बाद जो मैंने काढ़ा बनाया है उसे मैं स्ट्रेनर की मदद से, छलनी की मदद से मैं छान लूँगी, ताकि कोई भी अनवांटेड सब्सटेंसेस आपको पीने के समय ना आए. इसलिए मैं इसे स्ट्रेन करके ग्लास में डाल दूँगी और जो लेमन जूस है उसे मैं बहुत अच्छे तरीके से मिला दूँगी. इस टाइम पे आप इसमें हनी भी डाल सकते हैं. अभी इस टाइम पे आप इसमें हनी डाल सकते हैं और इसे आप ल्यूक वार्म पीजिए, ल्यूक वार्म सर्व कीजिए. ये अभी जो वेदर वगैरह चेंज हो रहा है उसके लिए ये बहुत ही सही वाली रेमेडी है. अगर आपको मेरी आज की वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप मेरी चैनल फूड्स एंड फीस्ट्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं. आप मेरी वीडियोस पे लाइक और कमेंट भी कर सकते हैं और मेरी वीडियोस को फ्रीली अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं. थैंक यू सो मच. टेक केयर, स्टे सेफ एंड बाय.